रामलाल गांव का एक साधारण ट्रक ड्राइवर था। मेहनत मजदूरी करके वह अपने परिवार का पालन पोषण करता था। उसकी सबसे बड़ी पहचान उसकी ईमानदारी थी। एक दिन उसे शहर से गांव की ओर सामान पहुंचाने का काम मिला। रास्ते में उसे ट्रक की सीट के नीचे एक बड़ा बैग मिला। खोलकर देखा तो उसमें लाखों रुपए थे। किसी लालची इंसान के लिए यह जीवन बदलने का मौका था, लेकिन रामलाल के मन में कभी भी गलत विचार नहीं आया। वह सोचने लगा, ये पैसे किसी जरूरतमंद या मालिक के होंगे, जिन्हें लौटाना मेरा फर्ज है। वह सीधे पुलिस स्टेशन पहुंचा और बैग जमा कर दिया। जांच के बाद पता चला कि बैग एक व्यापारी का था, जो गलती से ट्रक में रह गया था। व्यापारी ने आकर रामलाल को गले लगाया और इनाम देने की कोशिश की, पर रामलाल ने मुस्कुराकर कहा, इनाम की मुझे जरूरत नहीं, मेरा इनाम मेरी ईमानदारी है। इस घटना के बाद पूरे इलाके में रामलाल की इज्जत और भी बढ़ गई। लोग उसे सिर्फ ट्रक ड्राइवर नहीं, बल्कि सच्चाई और ईमानदारी की मिसाल मानने लगे। उसकी कहानी हर किसी के लिए सीख बन गई कि सच्चाई कभी हारती नहीं।